बस्तर हमारे इंडिया के छत्तीसगढ़ राज्य की बहुत ही सुंदर और प्राकृतिक जगह है। यहाँ बड़े बड़े पहाड़ों, ऊंचे जंगलों, झरनों और आदिवासी संस्कृति के लिए यह प्रसिद्ध है। बस्तर में कई सारे झरने हैं, जिसमें के सबसे प्रसिद्ध झरना चित्रकोट वाटरफॉल है, जिसे भारत का नियाग्रा भी बोला जाता है। यहाँ बहुत देश विदेश के लोग घूमने फिरने के लिए आते हैं, जो छत्तीसगढ़ का एक मनोरम दृश्य बन जाता है। आप आइए और हमारे छत्तीसगढ़ को गौरवशाली बनाइए। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।